बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो व्यूज़ आज हैं भाई इन्नतुल्लाह के गोल फार्म पे और आज देखते हैं यहाँ पे माशाल्लाह बकरियाँ खड़ी हैं, कुछ गब्बन हैं, कुछ दूध वाली हैं और बच्चों वाली भी देखिए माशाल्लाह खड़ी हैं। और काफ़ी टाइम से बकरियों की वीडियो लगाई नहीं, तो आज इसके फार्म पे दिखा था वो बकरियाँ माशाल्लाह खड़ी हैं। तकरीबन 7 से 8 दाने बकरियाँ खड़ी हैं और माशाल्लाह बकरियाँ भी अच्छी हैं। और देखते हैं इंशाल्लाह कोशिश करें कि इनके दरमियान और मुनासिब रेट हों, तो बाकी इनसे मालूम करेंगे। ये देखिए माशाल्लाह। पहले ये अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है भाईजान? तबीयत सेट है माशाल्लाह। कितना माल है आज? माल तो 8-10 जानवर है। नहीं, कितना माल आज? माल 8-10 बकरे जी जी, और 8-10 बकरियां हैं माशाल्लाह। बकरियाँ हैं। जी जी। अच्छा, ये कहाँ से शुरुआत करेंगे आप? इस बच्चे से करो। खरीद दो ना। नातों में दो। तो भी देखते हैं आज ये इनकी क्या डिमांड है। तो दोस्तों को वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे पर प्रेस करें ताकि आने वाले नोटिफिकेशन तक पहुँच सके। तो इस आज जुम्मे का दिन है और बाबर दिन है। देखते हैं तो काफ़ी लोग या गलत कमेंट करते हैं, तो उनसे माजरत गुरेज करें ऐसी बातों से। तो देखते हैं, ये देखिए नातों में ये दो है। दो कंफर्म भाई आज। अच्छा, बच्चा क्या पीछे के? बच्चा एक नर। ये देखें सही, दो ही दांतों में। अभी माशाल्लाह टाइम क्या होगा? 10 बच्चे बच्चे उठाएं। 10 हो रहा है टाइम। 10 अभी तकरीबन साढ़े 11 हो रहे हैं। दूध देखो। जुमे का दिन माशाल्लाह है। मैंने सारी बकरी खाली की अभी खाली माशाल्लाह। कितना टाइम है दूध का? अंदाज़ा एक और टाइम का। हां सुबह का माशाल्लाह। से देखें गारंटी। क्या डिमांड है इसकी? भाई आज बात एक करो बस। नहीं, आपकी मर्जी, एक करें, दो करें, तीन करें। रेट होगा ना सिर्फ 55,000 रुपए। 55,000। अगर मंडी में तो क्या डिमांड होगी? 70,000 रुपए। 70,000। अच्छा देखिए माशाल्लाह चीज़ अच्छी है और दांतों में दो है पट्ट। और ये पीछे इसके देखें नर बच्चा ही देखें, ये चेक कर लें। 4 दिन का बच्चा है। नहीं, इसमें कमी पेशी होगी? नहीं, रेट एक ही है। नहीं, थोड़ी बहुत होनी चाहिए, फिर भी देखे ना वो लचक होनी चाहिए कहीं भी। चलो पूरे 50,000 की। 50 की? ये फाइनल है। अच्छा भाई, फाइनल है 50,000। तो मैंने 2-3 बंदों को देखा है, उसको मैंने रेट 70,000 65,000 दिया। हाँ, 70 करें, 75 करें, आपकी चीज़ है। ये देखें इसका आवाना चेक करें ना। तुम्हें दो माशाल्लाह भी पहला है, दूसरा बेटे है? इसका पहला जो अल्लाह का बंदा माशाल्लाह। पहला है। हाँ, पहला। देखिए माशाल्लाह चेक करें माशाल्लाह ये देखिए आप माशाल्लाह। चलें आगे दिखाएं। अच्छा देखें ये बकरे भी आ गए, बकरे दिखाते हैं इसी वीडियो में। माशाल्लाह देखिए आज बकरियाँ भी हैं और बकरे भी हैं। देखेंगे बाहरी बकरे और इनका वज़न भी माशाल्लाह काफ़ी अच्छा है। ये देखें माशाल्लाह, देखें ये इनका वज़न देखें। तो आपको सब दिखाते हैं, बकरे भी इंशाल्लाह दिखाएंगे, बकरियाँ भी। तो वो भाई से नंबर भी लेंगे। अच्छा, इसके अलावा देखिए ये बकरी मुंडी और गुलाब माशाल्लाह गुलाबी प्रिंट में देखो। इसके नौसी भी गुलाबी मेरे ख्याल में, नाक भी। हाँ, क्या डिमांड है इसकी? नातों में 4 दांत दिखाएं पहले इसके। गारंटी से मैं आपको बताएंगे। 4 दिखाएंगे, 2 बताएंगे। सही है, 4 ही बच्चा क्या पीछे से? नर बच्चा। नर बच्चा जी। दूध में कैसी है? तो सही है माशाल्लाह। तकरीबन आधा किलो देगी, तुमको देगी इंशाल्लाह देगी। आधा किलो। जी। टाइम का इसका पहला सोरा भाई, पहला सोरा इसका। क्या डिमांड है इसकी? सिर्फ 37,000 रुपए। 37,000 फाइनल। फाइनल। एक ही बात, बच्चा अच्छा बच्चे को। अच्छा देखिए भाई, बच्चा माशाल्लाह गुलाबी में देखेंगे और बकरी माशाल्लाह अच्छी है। तो उसके फाइनल 37,000। कमी पेशी नहीं होगी? बिल्कुल फाइनल। ओके, 1 रुपये कमी पेशी नहीं है। एक रेट एक होगा भाई के लिए। चलें ठीक है ठीक है। और दिखाएं। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें बच्चा, नर बच्चा पीछे इसके। और इसका आवाज़ देखें, अभी सिंदूर छोड़ा हुआ नहीं है, देखिए। और इसके अलावा देखें ये माशाल्लाह पटेरी क्रॉस में देखें ये बकरी, ये चेक कर लें और देखते हैं इसकी क्या डिमांड करा। इसकी क्या डिमांड है? सिर्फ 50,000 रुपए फाइनल। बच्चा क्या पीछे इसके? नर बच्चा। सारे नर बच्चे हैं माशाल्लाह। फीमेल है ही नहीं इसमें? एक बच्चा है। बच्चा भी एक और सारे नर बच्चे। बच्चों को पिलाओगे फिर आप खाओगे। अच्छा, ये इसमें क्या कमी पेशी होगी इसमें? हाँ, वैसे डिमांड क्या आपकी? 65,000। 65,000। दांतों में 6। अच्छा, नहीं इसमें कोई थोड़ा बहुत कमी पेशी? 1 रुपये की भी नहीं। रेट आपको नहीं बता रहा है, कहाँ बकरी से मिलती है 50,000 अल्लाह का पता। देखें भाई माशाल्लाह बकरे देखें ये। इसमें दूध कितना है? दूध सही देगी तकरीबन ज़्यादा दूध, अच्छा दूध है। अच्छा दूध है। दूध सही इतना। अच्छा, इसके भाई फाइनल 50 बोला आपने? 50,000 रुपये। 50,000 फाइनल। इसके फाइनल भाई 50,000। देखिए माशाल्लाह दांतों में क्या 6 बच्चा नर एक। नर बच्चा 6 दांत। देखिए माशाल्लाह। बच्चों की बकरी हमारे पास नहीं है। हाँ सही बात है। तो ये पता नहीं बच्चे कहाँ से मिला कर लेकर आते हैं, हमारे पास वो सिस्टम नहीं है। हाँ सही बात है, ये मिलाते हैं लोग ऐसे। हाँ भाई, हमारे पास सीधा काम होगा। चलें और दिखाएं। ये मुंडी। अच्छा देखिए मुंडी, इसको बोलते हैं टेडी, टेडी। ये देखिए माशाल्लाह, देखें ये। और ये इसके पीछे बच्चा देखें, मेल बच्चा, सारे मेल बच्चे हैं माशाल्लाह। देखें ये बच्चा पीछे इसके। क्या डिमांड है इसकी? डिमांड 70,000 रुपये। 70,000। दांतों में? दांतों में 6 8 है। 6 दांत है। दांतों में 6 देखिए माशाल्लाह। देखिए
बिल्कुल गोल मटोल ये कितने में होगी एक ही फाइनल? दिया हमें, मालिक ने एक दिया बस। अच्छा बच्चा एक ही दिया है। हाँ हमें मालिक ने एक दिया भाई। ये देखिए माशाल्लाह, देखिए ये मुंडी और माशाल्लाह प्योर में है, टेडी में, टेडी प्योर है। ये देखेंगे इसका बच्चा चेक करें, ये कितने में होगी फाइनल? ये भाई एक बात होगी 60,000 रुपये फाइनल फाइनल, एक बात होगी। खत्म बात। खत्म। बच्चा है कि नर है? अच्छा बच्चा इसके भाई फाइनल 60,000 फाइनल। दांतों में 6 देखें माशाल्लाह। छोटी भाई नस्ल। हाँ हाँ, ये तो होती है इतनी है, कोट रुपये कोट ये कोई ऊँट थोड़ी होता है, ये इसकी हाइट इतनी छोटी होती है। गुलाबी फ्रेंड में गुलाबी। ये देखें माशाल्लाह, देखें ये बकरी, बना इसमें थोड़ी कमी बेशी रेट आपको मैंने मुनासिब बता दे। माशाल्लाह प्रिंट के साथ अच्छा है, देख बच्चा भी अच्छा है। नहीं थोड़ी बहुत कमी बेशी कितनी करोगे? इंशाल्लाह कुछ ना कुछ कर लेंगे, आने मौके पे इंशाल्लाह कुछ कर देंगे, तकरीबन कर लेंगे भाई के लिए मौके पे इंशाल्लाह। चलें चलें चलें, ठीक है ठीक है। अच्छा ये देखिए मेल बच्चा देखें, ये गुलाबी भी, गुलाबी बरबरे में, हाँ गुलाबी फिराक में देखिए, ऐसा कि तो बचा देंगे। देखिए माशाल्लाह बरबरा मेल है ये। क्या इसकी क्या डिमांड है? सिर्फ 30,000 रुपये 30,000 फाइनल? फाइनल। नहीं बच्चा अच्छा है भाई, चेक करो। माल है 25,000 सही नहीं है? 25 का से बच्चे कहाँ मिलते हैं यार, बच्चा चेक मिल जाते हैं भाई, मिलने को तो कुछ ही माशाल्लाह देख। कितनी इसकी उम्र होगी? ये हुआ तकरीबन 4 साढ़े 4 महीने का होगा। 5 माह तो है आराम से। देखेंगे बच्चा माशाल्लाह बरबरा में, और तकरीबन इसकी एज है तकरीबन 5 माह, तो उसकी एज ही है कन्फर्म है। देखिए माशाल्लाह ये चीज़ अच्छी है, देखिए आप ये देखें माशाल्लाह। कितने में होगा फाइनल? ये 30,000 का फाइनल फाइनल रेट। एक रेट वैसे मंडी का 45 है। मंडी का नहीं, यहाँ मंडी थोड़ी होती है, यहाँ पे रेट वो यहाँ मंडी नहीं है। चलें चलें और दिखाएं। अच्छा ये देखें मुंडी, ये मुंडी, ये कौन सी नस्ल है? ये टेडी में, टेडी क्रॉस में ये। दूध क्या है इसमें? दूध से आधा किलो देगी इंशाल्लाह। बच्चों पे ला गए? बच्चों को बच्चा है कि नर? नहीं मादा बच्चा है। हाँ ये शुक्र है कि मादा बच्चा निकला। हाँ क्या डिमांड है इसकी? सिर्फ 40,000 रुपये 40,000 फाइनल फाइनल? फाइनल दांतों में पूरी है भाई। दांतों में पूरी भाई, इसके 40,000 फाइनल। ये देखें फीमेल बच्चा पीछे देखें इसके, और माशाल्लाह बकरी देखें वज़न में तो अच्छी है, मगर इसकी इतनी हाइट नहीं है। ये नस्ल ऐसी होती है कि हाइट बड़ी नहीं होती, ये दरमियान होती है। ये फाइनल है 40,000 रुपये थोड़ी बहुत है। नहीं, ये रेट एक बता भाई बता। मंडी का 55। मंडी का 55 रेट है। वहाँ हर नस्ल का बंदा आता है। हाँ वो तो है, पता नहीं कौन सा क्या था, बोल क्या था। सही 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 सही। चलें चलें ठीक है ठीक और ये ठीक। दो बच्चों ने खड़ी। दिखाएं वो, ये भी बरबरी क्लास में ये। हाँ ये देखिए बरबरी क्लास में, देखें ये छोड़ मत है। इसको ऊपर चढ़ाएं। बच्चे क्या हैं इसके पीछे? नर और मादा। नर्मदा बच्चा इसके। क्या इसकी डिमांड है बरबरी ये की? होगी भाई 47,000 रुपये 47 की जी फाइनल? फाइनल। कमी बेशी? रेट मुनासिब बता भाई, जायद रखिए आपसे मजदूरी भाई। हाँ हाँ भाई मजदूरी तो होती है। देखें दो बच्चे इसके पीछे, मंडी का 65,000 करते हैं भाई। डिमांड की 65,000 है, मगर फाइनल मगर 47,000 47। ये देखें माशाल्लाह। दूध की क्या पोजीशन है? दूध अभी तो फिलहाल फुल बच्चे पी रहे हैं। बच्चे भी रहे हैं, यानी कि बच्चों को गुजारा है। 2 बच्चे भी हैं इसलिए, यानी बच्चों को गुजारा है। दांतों में 6 भाई 6 जी। दांतों में ये देखें छुए एक तो माशाल्लाह। अच्छा है देखें ना, ये माशाल्लाह देखो। हाँ प्रिंट तो अच्छा है, मगर प्योर में नहीं है ना बरबरी। 70,000 के लगा बंदा 70 की चल चल चलें चलें ठीक है भाई ठीक है। देखिए अच्छा ये दो देखें गब्बन तैयार, देखें ये तैयार है भाई। दांतों में क्या ये? दांतों में दोनों 6 6 जी। जोड़ी क्या डिमांड है? जोड़ी भाई बन लोगी 95,000 रुपये 95 की? फाइनल जोड़ी। 85 की? नहीं रेट तो मंडी का 1,30,000 रुपये करते हैं भाई। 1,30,000 मंडी में, या मंडी थोड़ी है। सिर्फ 95,000। आप अपना हाथ हल्का रखें, यार याद ठीक है ना? आप रेट नहीं मेरे हर बंदा अपना कहने का मतलब आप हाथ हल्का रखें, ये नहीं कि सारा उन्हीं में से कैसा निकाल लें। नहीं भाई बकरी दोनों अच्छी हैं, छोटी पर माशाल्लाह हैं बकरी दोनों मोटी। कितने में होगी फाइनल? ये खत्म बता दें, हाँ या ना? खत्म बिल्कुल फाइनल। चलो कार हम करा दे दे बस। कितना करा? पूरे पाकिस्तान कार को बिल्कुल फ्री है। फ्री है? पूरे सोच लें। हाँ पूरे पाकिस्तान के लिए सही है। चलें भाई ठीक है भाई, इसकी जोड़ी के मांग रहे पूरे भाई पेशावर पिंडी 95,000 जोड़ी के। इसका आवाज़ देखें, ये देखें चेक करें, बिल्कुल फ्री है। ये देखें सबके लिए टाइम क्या है इसमें लेने में? ये निकले 15 दिन 15 दिन? अच्छा 15 दिन शायद निकालें शायद। पूरे पूरे पाकिस्तान के लिए। चलें भाई ठीक है। बकरियाँ पूरी हो गई? अभी तो माशाल्लाह की बकरों की बारी है भाई। हाँ मुझे बकरा दिखाएं। सारे भाई माशाल्लाह गुलाबी। ठीक है ठीक है। अच्छा देखिए माशाल्लाह ये मुंडा, ये नस्ल कौन सी है? इसी नस्ल किसी ने कभी देखी है? माशाल्लाह देखो भाई चंबा नस्ल? चंबा भाई चंबा। दांतों में क्या देखें? 2 6 देख लें। 6 दांतों में 6 माफ करना आंडू है ये। आंडू क्या डिमांड है इसकी? सिर्फ 90,000 रुपये 90,000? फाइनल। अच्छा। रेट 1,40,000 रुपये मंडी 1,40,000 है, मगर यहाँ पे फाइनल 90,000? 90 का दूंगा भाई।
फाइनल फाइनल। कमी पेशी चाहे कुर्बानी करो चाहे बकरियों के लिए छोटा नस्ल बड़ा माशाल्लाह देख बच्चा देख आप चेक माशाल्लाह देखिए भाई बच्चा देखिए खुले बहुत मुंह मेरा देगा। खूबसूरत देखेंगे। और चेक कर इसकी फाइनल डिमांड है 90,000 डिमांड से इसकी 140 से 160 भी करते हैं डिमांड उनकी। देखिए मैं चीज़ देखेंगे ये चेक कर लें चलें ये देखें दांतों में 6 माशाल्लाह देखेंगे। अच्छा भाई देखिए ये टोटल 11 बकरे देखिए माशाल्लाह इसमें बकरे दांतों में कुछ 4 भी हैं और बाकी सारे 2 हैं देखेंगे सारे खस्सी और देखिए माशाल्लाह ब्लेड खस्सी है। अच्छा ये लमसम का क्या हिसाब होगा लमसम का? इसमें भाई 3 बकरे 4 दांत है जी और 1 बकरा 6 दांत है। 1 6 बाकी सारे बकरे 2 दांत है भाई सारे खस्सी दाने कितने? 11 दाने। हाँ मुंडा भी साथ है ना वो खड़ा हुआ है। हाँ मुंडा तो साथ है। ये क्या डिमांड है डिमांड इसकी? जैसे 1,30,000 रुपए 1,30,000 जी। अगर देने का है तो 90,000 लमसम का है पुट्ठा भाई फाइनल फाइनल। नहीं इससे कम किसी 1,20,000 बकरा भी है भाई। ये चेक करो भाई देखिए माशाल्लाह ये 20,000 का बकरा भी को 1,30,000 भी है, 1 देखिए लाख माशाल्लाह। वाला भी यानी कि मुख्तलिफ है ना देखिए ये माशाल्लाह। हाथ कितना इनका वजन होगा देखिए मैं है। आप अपना अंदाजा लगा लो भाई। मेरे हिसाब से देखिए 65-70 किलो का जिंदा वजन है। इस आपको एक बकरा और भी दिखा रहा हूँ ना। दिखाएं मुझे दोनों खड़े दोनों। ये देखें ये देखिए माशाल्लाह ये देखिए मुंडा देखिए माशाल्लाह देखें। ये खाली बड़ा 1.5 लाख है भाई देख माशाल्लाह देख। हाँ सही बात है ये तो दांत देख रहे हैं दांत देख दो रहे होगा। हैं। हाँ 2 है देखे माशाल्लाह इसका सीना देखे माशाल्लाह वजन देखे इसका माशाल्लाह बकरा है बहुत ही खूबसूरत वजन देखे वजन देखे इसका आपका तकरीबन 75-80 किलो का लाइव इसका वेट है माशाल्लाह बकरे का देखेंगे। 11 बकरे हैं देखें माशाल्लाह ये इसमें एक बकरा 6 दांत है और 3 बकरे 4 दांत हैं बाकी सारे 2 है देखें माशाल्लाह। नहीं माशाल्लाह बकरे सारे बने हुए हैं इसमें कोई शक नहीं है। इनका वजन अच्छा है देखें माशाल्लाह ये भी देखें वजन भारी है। इसमें कमी पेशी कितनी होगी? अगर कोई आपसे लाट उठाए कोई लाट उठा ले रेट का वो नहीं बता रहा अलग अलग बताओगे तो किसी का क्या किसी का 1,20,000 से किसी का किसी का नहीं इसमें 90 में क्या कमी कुछ पेशी प्यार मोहब्बत कर लेंगे इंशाल्लाह। तकरीबन कितनी करोगे? कुछ ना कुछ इंशाल्लाह और कर लेंगे। चलो कार को वैसे भी कर लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे कार्गो? पूरे पाकिस्तान के लिए फ्री है फिर ये पूरे पाकिस्तान। अच्छा ये दांतों में क्या देखें ये 1 2 ये भी 2 है जी यानी ये 3 बकरे 4 दांत हैं और 1 6 1 6 ये बच्चा चेक करना का बना चेक कर माशाल्लाह देखिए वजन है माशाल्लाह देखिए गुलाबी बच्चा और इसके रामुंड जी इसकी डिमांड से क्या है अलग माशाल्लाह। बकरे भाई सारे माशाल्लाह आपके अच्छे हैं और भारी बकरे हैं वजन में भी और जान में बने हुए माशाल्लाह डबल हड्डी में देखिए इनका ये देखिए माशाल्लाह देखें ये देखिए चेक कर लें 11 बकरे हैं किसी चाहें तो बंदे से रब्ता कर सकते हैं नंबर देंगे हम तो उससे रब्ता कर लें। चलिए अपना नंबर दे मुझे। नंबर भाई 0312 12 24 96 96 164 164 अपनी लोकेशन बता दें लोकेशन शहजादपुर शहर भाई शहजादपुर शहर कितना दूर है? आधा घंटा तकरीबन आधा घंटा लग जाएगा बाहर। चलें सही है भाई भाई का मोबाइल नंबर है तो माशाल्लाह बकरे देखें हम दिखाता हूँ दोबारा एक बार फिर ये चेक कर लें माशाल्लाह बकरे सारे हाइट में वाले बकरे हैं और भारी वजन में देखें माशाल्लाह। तो इनकी जो फाइनल डिमांड है 90,000 कोई थोड़ा बहुत इसमें प्यार मत कर लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह ये देखिए माशाल्लाह देखिए तो चलें अभी आपसे जा तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं दुआ में याद तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।